खाना लाजवाब में आपका स्वागत है। हेलो फ्रेंड्स, मैं सरोज महेश्वरी खाना लाजवाब में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाएंगे अजवाइन के बिस्किट, जो खाने में बहुत स्वादिष्ट होते हैं और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं। और इन बिस्किट की सबसे खास बात यह है कि हम इन बिस्किट्स को तैयार करेंगे बाटी के ओवन में। जनरली हम सबके घर में माइक्रोवेव या इलेक्ट्रिक ओवन अवेलेबल नहीं होता है, तो हम इन बिस्किट्स को बाटी के ओवन में बना रहे हैं। आप चाहें तो इन बिस्किट्स को इलेक्ट्रिक ओवन में या कढ़ाई में भी बना सकते हैं। जिस तरह हमने जीरा बिस्किट और कोकोनट बिस्किट तैयार किए थे इलेक्ट्रिक ओवन में, आप उस तरह भी इन बिस्किट्स को तैयार कर सकते हैं। या आप चाहें तो जिस तरह हमने नान खटाई को कढ़ाई में बेक किया था, आप उस तरह से बिस्किट्स को कढ़ाई में भी बेक कर सकते हैं। पर जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम अजवाइन बिस्किट्स को बाटी के ओवन में बना रहे हैं, तो आइए हम बनाना शुरू करते हैं। अजवाइन बिस्किट बनाने के लिए हमने लिया है 100 ग्राम मैदा, 50 ग्राम पिसी हुई शक्कर, 50 ग्राम से थोड़ा ज़्यादा घी, 1 टेबल स्पून अजवाइन, 1/4 टीस्पून बेकिंग सोडा, चुटकी भर अमोनिया और चुटकी भर नमक। तो आइए बनाना शुरू करते हैं अजवाइन बिस्किट। सबसे पहले हम एक बाउल में घी लेंगे और घी को हमें हल्का होने तक फेंटना है। घी को हम 5 से 7 मिनट हल्का होने तक फेंटेंगे। हमें घी को इतना फेंटना है कि ये मक्खन की तरह लगने लगे। आप देख सकते हैं घी का कलर चेंज हो गया और घी एकदम बटर की तरह लगने लगा है। अब हम घी में ऐड करेंगे शक्कर, और शक्कर और घी को हम अच्छी तरह से फेंटेंगे जिससे कि शक्कर और घी एक साथ हो जाए। घी में शक्कर डालने के बाद हमने घी और शक्कर को अच्छी तरह फेंट लिया है। आप देख सकते हैं बिल्कुल घी और शक्कर अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं। साथ ही घी और शक्कर का टेक्सचर बटर की तरह हो गया है। अब हम ऐड करेंगे बेकिंग सोडा, अमोनिया। यहाँ पर मैं अमोनिया इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो बेकिंग पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही ऐड करेंगे हम नमक और अजवाइन। एक बार सभी सामग्री को अच्छी तरह से फेंटेंगे। नमक, सोडा, अजवाइन और अमोनिया अच्छी तरह से फिट चुके हैं। सभी सामग्री अच्छी तरह से मिक्स होकर फिट चुकी है। अब हम थोड़ा थोड़ा मैदा ऐड करेंगे और थोड़ा थोड़ा मैदा डालने के बाद भी हम मिक्सचर को फेंटते जाएंगे। मैदा हमें एक साथ ऐड नहीं करना है, हम थोड़ा थोड़ा मैदा ही ऐड करेंगे। आप देख रहे होंगे मैं यहाँ थोड़ा थोड़ा मैदा ऐड करते जा रही हूँ और ये एक मिक्सचर की तरह तैयार हो रहा है। हमें एक डो के रूप में तैयार करना है मिक्सचर को। यहाँ हम पानी या दूध का इस्तेमाल नहीं करेंगे। जब मैं पूरा मैदा ऐड कर लूँगी तो आप देख पाएंगे कि एक डो के रूप में तैयार हो गया है। और आप ये भी देख रहे होंगे कि मैं इसे बिल्कुल डो की तरह ही गूंद रही हूँ। आप देख सकते हैं घी और मैदे का मिक्सचर एक डो के रूप में तैयार हुआ है, लेकिन अभी हमें हाथों से इसे और मैश करना है। हम इस तरह से हाथों से मैश करेंगे। पूरे मिक्सचर को हमने अच्छी तरह से मैश कर लिया है। आप देख पा रहे होंगे कि एक डो के रूप में तैयार हुआ है और ये डो हमारा बिस्किट बनने के लिए एकदम तैयार है। और बिस्किट बनाने से पहले जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आज हम बिस्किट बाटी ओवन में बनाने जा रहे हैं। पहले भी मैं आपके साथ बिस्किट्स की रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ, जैसे हमने इलेक्ट्रिक ओवन में और कढ़ाई में बनाए थे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बाटी के ओवन में बिस्किट्स। तो हमें बाटी के ओवन को 5 से 7 मिनट प्री हीट करना होगा। बिस्किट बनाने के लिए हम यहाँ बिस्किट ट्रे का यूज़ कर रहे हैं। मेरे पास ये एक बिस्किट बनाने की ट्रे है, तो मैंने बिस्किट ट्रे को घी से ग्रीस किया हुआ है। और अब हम बिस्किट बनाएंगे। जैसे हम रोटी या पराठे बनाने के लिए लोई तैयार करते हैं, उसी तरह से हम बिस्किट बनाने के लिए भी एक लोई तैयार करेंगे और लोई को ट्रे में रखकर हल्का सा प्रेस करेंगे। अगर आपके पास बिस्किट ट्रे अवेलेबल ना हो तो जिस तरह से हमने कोकोनट बिस्किट और जीरा बिस्किट बनाए थे, आप उस तरह से भी अजवाइन बिस्किट बना सकते हैं। हमने ट्रे में सभी बिस्किट बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब हम बिस्किट्स को बेक होने रखेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि बाटी के ओवन को भी हमें 5 से 7 मिनट प्री हीट करना होता है। ओवन प्री हीट हो चुका है। हमने बिस्किट ट्रे को ओवन में रख दिया है। अब हम ओवन का लिड बंद करेंगे। अब हम बिस्किट्स को 15 से 20 मिनट के लिए बेक करेंगे। पहले 10 मिनट हम गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे और 10 मिनट बाद हम गैस की फ्लेम लो कर देंगे और लगभग 10 मिनट हम लो फ्लेम पर बिस्किट को बेक करेंगे। लगभग 10 मिनट हो चुके हैं। गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और 10 मिनट और हम बिस्किट को लो फ्लेम पर बेक करेंगे। लगभग 20 मिनट हो चुके हैं। देखते हैं बिस्किट तैयार हुए कि नहीं। वाह, बिस्किट्स तो एकदम तैयार हो चुके हैं। आप देख सकते हैं बिस्किट्स कितनी अच्छी तरह से बेक हुए हैं। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और बिस्किट्स को ठंडा होने देंगे। उसके बाद हम इन्हें ट्रे से बाहर निकालेंगे।
बिस्किट्स ठंडे हो चुके हैं। हम बिस्किट को बेकिंग ट्रे से बाहर निकालेंगे। आप देख सकते हैं कितने अच्छे बिस्किट बनकर तैयार हुए हैं। पर मैं ये चाहती हूँ कि आप इन्हें देखें ना, आप इन्हें बनाएं भी और इनका टेस्ट भी लें, तभी आपको पता चलेगा कि ये कितने अच्छे बिस्किट बनकर तैयार हुए हैं। आप देख सकते हैं बिस्किट दोनों तरफ से अच्छी तरह से बेक हो चुके हैं और बहुत ही टेस्टी बिस्किट बने हैं। यकीनन आप जब इन्हें बनाएंगे तभी आपको पता चलेगा। और ये बिल्कुल मार्केट जैसे अजवाइन बिस्किट बनकर तैयार हुए। आप इन्हें जरूर बनाएं, खाएं और अपने अनुभव मुझे शेयर करें। आज हमने बनाए अजवाइन बिस्किट्स। देखा आपने कितनी जल्दी बनकर तैयार हो गए और बहुत ही आसानी से हमने बाटी के ओवन में बिस्किट्स को तैयार किया है। तो देर किस बात की, आप भी इन्हें बनाइए, खाइए और अपने अनुभव मुझे शेयर कीजिए। उम्मीद करती हूँ जैसे कि आपको जीरा बिस्किट और कोकोनट बिस्किट्स की रेसिपी पसंद आई, उसी तरह आपको अजवाइन बिस्किट्स की भी रेसिपी पसंद आएगी। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करेगा। साथ ही आपके और हमारे चैनल खाना लाजवाब को सब्सक्राइब करना ना भूलें। पास लगी बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि ऐसी ही लाजवाब रेसिपीज आप तक सबसे पहले पहुंचे। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक आप मेरी ये रेसिपीज जरूर देखिए।